भाई ये मुर्तज़ा भाई हैं हमारे साथ। मैंने इनसे रिक्वेस्ट की है कि ये हमें ज़रा बताएं भाई ब्राह्मण की पहचान क्या है और जो है वो क्या चीज़ है, क्या पॉइंट्स हैं ब्राह्मण में देखे जाते हैं वो, तो ये हमें बताएंगे ज़रा। तो मैं चाह रहा था कि भाई जो लोग बोलते हैं भाई ये साहिवाल है या ब्राह्मण है, तो ज़रा जो है वो लोग ये ज़रूर देखें और फिर उनको अंदाज़ा हो। पहले ज़रा दिखा दूं भाई। माशाल्लाह भाई माशाल्लाह। इस तरफ कर मुर्तज़ा। हाँ वो भाग रहा है। तो मुर्तज़ा भाई क्या इसमें क्या चीज़ें देखी जाती है भाई? सबसे मेन चीज़ें क्या होती हैं कि माथा अच्छा देखा है। माथा क्या होना चाहिए? कि माथा चौड़ा होना चाहिए। अच्छा, कान लंबे हो। अच्छा, हाथ पाँव में अच्छा हो। मीट के लिए ब्रीड होती है। सिकंदर भाई और कुछ होता है इसमें कोई? अच्छा, मुर्तज़ा भाई ने जो बताई ये चीज़ें हैं। और ये कितना कद काट में कितना, जैसे ये हाइट है इससे और बढ़ेगा या नहीं? इससे बढ़ेगा। अच्छा माशाल्लाह। वज़न इससे कितना है मैक्सिमम तक चले जाता है वैसे? मन के अगर खुराक पे है। अच्छा, मतलब अगर अच्छी खुराक पे रखें हम इसको तो ये कितना है सिकंदर भाई? एक कितना वज़न कर लेता है कि अच्छी खुराक इस पे? 30 मन तक भी चला जाता है। अच्छा, ये तो अभी तो ये मुर्तज़ा भाई ये छोटा ही है अभी, तो मेरे ख्याल में दांतों में 2 दांतों में ये। बहुत बहुत शुक्रिया मुर्तज़ा भाई, आपने बताया हमें ब्राह्मण की कुछ निशानियाँ। अक्सर यहाँ पे वैसे ब्राह्मण है माशाल्लाह से, और दूसरे नस्ल भी हैं। ये अबलग भी ज़रा देख लेते हैं। ये कौन सी नस्ल है मुर्तज़ा भाई? डब्बों में आएगा। लाल अबलग तो है, चोलिस्तानी का क्रॉस है। सही। ये पंच हुआ हुआ है मेरे ख्याल। हाँ ये पंच है, ये आंडू नहीं है, मतलब खस्सी समझे आप। ये फैट में चला गया है। देखें फ़र्क ये है, ये देखें इसकी गर्दन देखें, ये है, ये पंच नहीं हुआ हुआ ना, ये खस्सी है। मतलब ये गर्दन में भारी है और वो गर्दन में बिल्कुल हल्का। गर्दन और सीना जो है वो भारी होता है एक आंडू का, मतलब जो पंच नहीं हुआ हुआ होता। माशाल्लाह से ये चोलिस्तानियों में। ये कौन सी उसमें ब्रीड में है? मेरे ख्याल में तो चोलिस्तानियों में ये नहीं। क्या नस्ल क्या है ये? क्रॉस में, विलायतियों में मतलब है। किस कोई अंदाज़न क्या किस चीज़ का, किस इसका उसका क्रॉस है? और ये वाला तो चोलिस्तानियों का क्रॉस है। खस्सी और इसका ये फ़र्क है ना भाई, सीना और गर्दन में जो है, अगर जो खस्सी ना हो वो भारी होता है। नहीं ये जैसे ये खस्सी है वो नहीं होता, पंच हुआ हुआ है। ये तो रंग वंग साफ करने में पंच कराते हैं। अच्छा, रंग साफ भी हो जाता है पंच से। लेकिन मैं अपना भी जो मैंने देखा है वो यही देखा है कि भाई गर्दन वगैरह जो है वो भी सीना और गर्दन में हल्के होते हैं। पंच से कोई ताल्लुक नहीं होता इसका। ये पंच कराते हैं तो ये और अच्छी पलाइयाँ मारता है, लेकिन फैट उसमें अच्छा चढ़ता है क्योंकि गर्दन ये उसमें ही बनाता है, बिना पंच के अच्छी बनाता है। हाँ वही मैं कह रहा हूँ। इसको भी खड़ा करिएगा मुर्तज़ा भाई। माशाल्लाह ये देसी बछड़ा है, ये फुल लाल। ये तो साहिवाल है प्योर।
भाई उसी दगन यार टोरस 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 इनमें सीधा सीधा की दे टोरी पीछे देखे ना मिड ना ना बैठा करो भी एक चक्कर